बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला के फजल और शुक्र के साथ आज का वीडियो करते हैं शुरू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो कुछ ख़ास नहीं है, बस एक छोटा सा मैसेज है अपने यूट्यूबर भाइयों के लिए। और कल परसों एक वीडियो अपलोड हुई है, मुबशर भाई के लिए गिफ्ट ख़रीदा गया है, ज़ैन भाई ने ख़रीदा है। तो पहले तो मुबशर भाई आपको बहुत बहुत मुबारक, और ज़ैन भाई आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। ज़ाहिर है आपके ही घर में गाड़ी है, तो माशाल्लाह से बहुत अच्छी वीडियो थी, बहुत ही अच्छा व्लॉग था। तो अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे और ऐसे ही हज़ारों और ऐसी ही ढेरों नेमतें अता फरमाए। तो बस ज़ैन भाई आपके लिए कि आप जहाँ रहें खुश रहें, अल्लाह ताला आपको शाद व आबाद रखे। बहुत खुशी हुई मुझे वीडियो देखकर कि आप अपने भाइयों के लिए इतना कुछ करते हैं, और ज़ाहिर है आपके बड़े भाई भी आपके लिए बहुत कुछ करते हैं। तो आई सैल्यूट यू। बस इतना ही कहूँगा कि दुआओं में याद रखें। बहुत सारे प्यार के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।